बोट स्टोन 650 एक 10 वॉट का ब्लूटूथ स्पीकर है। ये जो डिजाइन है वो काफी स्लीक है और कॉम्पैक्ट है और आप इसको इजीली कैरी कर सकते हो। इसमें लगी है 1800 mAh की बैटरी जो आपको देती है 7 घंटे का प्लेबैक टाइम। साथ में आपको इसमें मिलता है IPX5 का सपोर्ट जो इसको वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस बनाता है। इसमें हमको मल्टीपल इंटीग्रेटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं लाइक ऑन ऑफ, प्ले पॉज, वॉल्यूम अप डाउन एंड नेक्स्ट एंड प्रीवियस। इसमें हमको ऑक्स और TF कार्ड की कंपैटिबिलिटी भी मिल जाती है। इसमें हमें मिलता है पावरफुल बेस एंड स्टीरियो साउंड जो आपके एक्सपीरियंस को काफी बढ़िया बनाता है।